तो गाइस आज हम करेंगे महिंद्रा थार और डिफेंडर के बीच में ऑफरोडिंग कंपटीशन। तो चलिए देखते हैं कौन जीतेगा। लेकिन उससे पहले थार लवर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो पहले देखते हैं डिफेंडर की ऑफरोडिंग। और अब देखते हैं महिंद्रा थार की ऑफरोडिंग। तो गाइस अब आप कमेंट करके बताओ कि विनर कौन है, महिंद्रा थार या डिफेंडर।